मिस्टर मित्सी नोहारा जो अगले साल अपने 20s को अलविदा कहने वाली हैं, अपने कमरे में बैठकर पूरे 1 घंटे से मेकअप लगा रही हैं। जब आपको सिर्फ सुपरमार्केट जाना हो तो क्या आपको मेकअप लगाने की जरूरत है? मॉम आप जल्दी बाहर आइए वरना मैं अकेले ही चला जाऊंगा। सुना आपने? अरे इतना सोच क्या रहे हो? बटन दबाओ जल्दी से, चलो। मुझे डर लग रहा है। मैंने कहा जल्दी से बटन दबाओ। लेकिन मुझे क्या नापसंद है? आपको मोटापा पसंद नहीं।